नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे चैनल में स्वागत है। तो ये है पार्ट 3 चिड़ियाघर का। और यहाँ पे देख सकते हैं उल्लू कैसे देख रहा है। और ये ऐसे देख रहा है ना कि डर जाएगा आदमी। तो यहाँ पे और ये है डिफरेंट तरह का बाज, जो बाज चील होते हैं ना, यही है। और यहाँ पे देखिए कितना बड़ा बाज बनाया गया है। आ जाओ। और यहाँ पे लोग फोटो खिंचवाते हैं। और ये पूरा इलाका केवल चील, बाज और उल्लू, मतलब एकदम डेंजर वाले का ही इलाका है। यहाँ आप देख सकते हैं वहाँ एक पिंजड़े में एक ही है। और ये वाला उल्लू देखिए बिल्कुल शीशे में पैक है। ये दिन दिख भी नहीं रहा है। ये रात को अगर कोई देखेगा तो इसको बहुत ही करीब से कैमरा किए हैं तो इसका फेस दिख रहा है और कैसा है देखिए। और ये है चील, जो चील होते हैं वो है। जूम इन करने के चक्कर में ये थोड़ा सा गड़बड़ हो गया है, लेकिन यहाँ देखिए ये चील है जो हम लोग के गांव में ये चील हम देखे थे पहले, बहुत पहले। इन्हें तो कौन नहीं जानता। ये हैं डोंकी महाराज, गधा जी। तो गधा जी हैं ये लोग, चर रहे हैं, खा रहे हैं। और यहाँ पे देखिए, यहाँ पे हम लोग गांव में सूस बोलते हैं। यहाँ पे ये दो हैं, बिल्कुल ऐसा बैठे हैं कि पता नहीं चल रहा है, ऐसा लग रहा है कि हाथी है। बहुत बड़े बड़े थे। और यहाँ पे चिल्ला रही है। और इसके बाद देखिए घड़ियाल, ये है इतना बड़ा मुंह खोल के पता नहीं क्या कर रहा है। घड़ियाल है। यहाँ पे ऋषि फिर से थक गया है और पॉपकॉर्न खा रहा है, खरीद के दिया गया है। और यहाँ पे देखिए वो दोनों जो सूस थे ना, उधर उधर चलते हुए जा रहे हैं। और इसके बाद अब हम लोग जा रहे हैं सांप देखने, डिफरेंट लेकिन दिखे एक भी नहीं। दो दिखे, वो भी रेस्टिंग टाइम में थे।
लेकिन वहाँ पे बैठा उधर है उधर वहाँ पे देखो और इसमें इधर बैठा छोटा छोटा मैंने भाग जैसा ना खाना खाने से देखो यहाँ बैठा है आप भी अरे इधर देखो कौन है चलो भाई देखो वो कपड़े जैसा हुआ है इसको समझ नहीं वो देखो कहाँ वो ओ देखो अकेले भागा है तेरा जरा इधर नहीं देखोगे चल इधर छोड़ दे आलू महाराज कितना बड़ा पत्थर ढकेला था हाँ जी तुमको तो मालूम है हाँ जी वहीं पे रुको
आगे देखो ना आगे है एलिफेंट आगे एलिफेंट भी है Cái